नाक पे भी स्प्रे कर। ओ भाई नेचुरल चीज़ की तरफ आओ। अब वो क्या चीज़ है? कलौंजी का तेल और शहद। कलौंजी के तेल और शहद को मिक्स करें, यानी कि 1 चम्मच शहद ले लें और आधा चमचा जैतून का तेल ले लें। इसे मिक्स करें और इसे सुबह नहार मुँह खा लें, ऊपर से पानी पी लें तो अच्छा है, नहीं पानी पिए तो कोई बात नहीं है। तो ये आप कंटिन्यूस इस्तेमाल करना शुरू कर दें, कलौंजी का तेल और शहद। लेकिन शर्त यह है, कलौंजी का तेल भी अच्छे वाला ओरिजिनल होना चाहिए और शहद भी ओरिजिनल होना चाहिए। अच्छे से अच्छा शहद मिलता है इस मुल्क के अंदर, अच्छे से अच्छा कलौंजी का तेल भी मिल जाता है। ये दोनों चीज़ें मिलना बहुत आसान है। ये कंटिन्यूसली इस्तेमाल करें, छींकें भी ख़त्म हो जाएंगी। और यहाँ तक कि अगर छींकें फिर भी आ रही हैं तो कोशिश ये करें कि कान में नीम गर्म करें, उसे कलौंजी के तेल को हल्का सा नीम गर्म करें और बिल्कुल कोसा सा हो जो बर्दाश्त कर सकें। पहले देख लें उसको कि बर्दाश्त हो रहा है नहीं।